झांक अपने अंदर, ना समझ खुद को कमज़ोर। झांक अपने अंदर, ना समझ खुद को कमज़ोर। खुद की काबिलियत को पहचान, फिर तू भी बन सकता है महान। तूने की हैं जो गलतियाँ, उन गलतियों से सीख। तूने की है जो गलतियाँ, उन गलतियों से सीख। उनको लेकर मत बैठ, कोई तेरी मदद करने आएगा, ये सोच कर मत बैठ। तुझे अकेले ही इस सफ़र में चलना पड़ेगा। तुझे अकेले ही इस सफ़र में चलना पड़ेगा। अगर गिरा तो फिर उठकर संभलना पड़ेगा। नहीं आएगा तुझे कोई उठाने, ये मतलबी है संसार। नहीं आएगा तुझे कोई उठाने, ये मतलबी है संसार। तुझे जो करना है शुरू कर, तुझे जो करना है शुरू कर, मत कर किसी का इंतज़ार।